डिंडोरी जिले में कफ सिरप के कारण हुई मौतों को देखते हुए प्रशासन सख्त हो गया है। कलेक्टर अंजू पवन भदौरिया ने जिले में मेडिकल स्टोर, क्लिनिक और शॉप्स पर निगरानी के लिए विशेष निरीक्षण दल का गठन किया है। यह दल प्रतिदिन दुकानों और क्लिनिकों का निरीक्षण करेगा और नियम विरुद्ध दवाइयां बेचने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कलेक्टर ने साफ कहा कि युवाओं को नशे की लत से दूर रखना और आम जनता को सुरक्षित रखना प्रशासन की प्राथमिकता है। अवैध क्लिनिक व मेडिकल स्टोर पर अब सख्ती से नकेल कसी जाएगी। यूनाइटेड न्यूज ऑफ एशिया के लिए डिंडोरी से ओम प्रकाश परस्ते की रिपोर्ट। एडवाइजरी जारी हुई है, क्या एडवाइजरी जारी हुई है और क्या क्या थीम रहेगी आपकी? देखिए, डिंडोरी ज़िले के पास का ही ज़िला छिंदवाड़ा ज़िला है और यह बहुत ही संवेदनशील विषय था कि जो हमारी कोल्ड सिरप है, कोल्ड रेफ और नेक्स्टोडीएस, उसके माध्यम से जिनने उनका सेवन किया, ऐसे बच्चों की असामयिक मृत्यु हुई है। हमने इसको तत्काल संज्ञान में लेते हुए, चूँकि ये आदिवासी बाहुल्य ज़िला है और हमारे यहाँ जो हमारे मेडिकल स्टोर हैं, वहाँ पर कोई भी दवा विक्रेता इन सिरप का स्टॉक ना किए हो, रखे हुए हो और इनको बेच ना रहा हो, इसके लिए हमने कल अलग अलग दल गठित कर दिए हैं। इन दलों में एसडीएम, नायब तहसीलदार, ड्रग इंस्पेक्टर, फूड इंस्पेक्टर की टीम बनाई दी गई है और यह कल से ही पूरे ज़िले में अलग अलग स्थानों पर कोई ऐसे चिकित्सक हैं जो बिना लाइसेंस के अपने क्लिनिक संचालित कर रहे हैं, वो अवैधानिक रूप से इस सिरप को ना स्टॉक किए हों, इन सब की जांच के लिए हमने दल गठित करके हम जांच करवा रहे हैं। हम यह बिल्कुल आश्वस्त करते हैं आपके माध्यम से कि हम प्रयास करेंगे कि हमारे ज़िले में कोई भी बच्चा या कोई भी चिकित्सक इन दवाओं को प्रिस्क्राइब ना करे और इस तरह की घटना हमारे ज़िले में ना हो।